नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर स्वागत है। दोस्तों आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं NBS JSA जूनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट के टाइपिंग टेस्ट के बारे में। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और किसी प्रकार के जॉब अपडेट, वैकेंसी अपडेट या रिजल्ट अपडेट पाने के लिए आप हमारा चैनल नेटिजन ट्यूटर सब्सक्राइब करें और हमारे साथ जुड़ जाएँ ताकि आने वाली कोई भी इन्फॉर्मेशन आप तक पहुँच सके। तो आइए दोस्तों, हम अपना वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों हम कंपैरिजन करेंगे कि आपका टाइपिंग टेस्ट कब हो सकता है, रिजल्ट के कितने दिन बाद, मतलब कितना टाइम आपको मिलेगा टाइपिंग टेस्ट के लिए। तो दोस्तों अगर लास्ट ईयर के साथ हम कंपेयर करें दोस्तों, 2020 को हम कंपेयर नहीं करेंगे क्योंकि उस टाइम आपका कोविड था। तो हर एग्ज़ाम का पूरा जो क्राइटेरिया था वो चेंज हो चुका था। हर एग्ज़ाम का रिज़ल्ट लेट हुआ था, एग्ज़ाम डिले हुए थे और साथ ही उसको हम कंपेयर नहीं कर सकते। ठीक है दोस्तों, उस टाइम आपका कोविड था तो आपका रिज़ल्ट भी सालों बाद आए थे। तो हम कंपेयर करेंगे उससे पहली वैकेंसी यानी कि 2018 वाली वैकेंसी की। ठीक है, तो लास्ट ईयर जो आपका रिजल्ट आया था 18 वाली वैकेंसी का, वो आया था लगभग आपका 2 अप्रैल को। ठीक है, और फिर आपका जो टाइपिंग टेस्ट हुआ था वो हुआ था आपका 6 जून को। ठीक है, तो लगभग दोस्तों आपको इसमें मिले 2 महीने। तो आप 2 महीने तो मिनिमम लेकर ही चलिए कि रिज़ल्ट के 2 महीने तो हमें मिलेंगे रिज़ल्ट के बाद टाइपिंग टेस्ट की प्रिपरेशन के लिए। और साथ ही दोस्तों टाइपिंग टेस्ट में आपके लगभग से 5 या 6 गुना कैंडिडेट्स को बुलाया जाता है। और दोस्तों जो आपका फिर वो होता है DV, उसमें 3 गुना कैंडिडेट्स को बुलाया जाता है। और टाइपिंग टेस्ट में दोस्तों आपको जो इंग्लिश है उसमें से आपको 30 वर्ड्स पर मिनट टाइप करने हैं और आपका टाइम ड्यूरेशन है 10 मिनट्स। और जो हिंदी है उसमें आपको 25 वर्ड्स पर मिनट टाइप करने हैं और उसके लिए टाइम ड्यूरेशन है आपका 10 मिनट्स। ठीक है दोस्तों, तो मेरे हिसाब से तो आप रिज़ल्ट का वेट कर सकते हैं। रिज़ल्ट के बाद आप अपने टाइपिंग का जो पूरा वो है प्रिपरेशन वो शुरू कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों टाइपिंग रिज़ल्ट के बाद आपको 2 महीने, अच्छे खासे महीने मिल रहे हैं प्रिपरेशन करने के लिए। तो आप रिज़ल्ट का वेट कर सकते हैं। साथ ही रिज़ल्ट के बारे में कोई और अपडेट आएगी तो दोस्तों हम आपको तुरंत इन्फॉर्म करेंगे और नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बताएंगे कि टाइपिंग टेस्ट के लिए आप कैसे प्रिपरेशन करें और कैसे आप अच्छा स्कोर या फिर पूरा पूरा टाइपिंग टेस्ट आप क्वालिफाई कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तब तक के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहें। धन्यवाद।